हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब। मेरे चैनल में आप लोग का स्वागत है गाइस। तो चलिए आज हम और कृष्णा मिलके एक बहुत एक्सट्रीम चैलेंज वीडियो जा रहे हैं बनाने। तो आप लोग देख करके बताइएगा कि कितना एक्सट्रीम, क्या बोला जाता है जी, इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग वीडियो बनाने जा रहे हैं, जो आप लोग देख करके हंसते ही रह जाएंगे, हंसते ही रह जाएंगे। हम कृष्णा को आज बहुत हंसाएंगे। देखिए हम कृष्णा को कितना हंसाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं, आज का अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। इधर आओ। तो हम ये नाक में डालेंगे, पहले हम कान में डालेंगे और हम छींकेंगे। और देखिए ये छींक पाता है कि नहीं, हम कितनी बार छींकते हैं। ये आज का चैलेंज है कि इनको छींक आता है कि नहीं। हमको मेरे नाक में टिक जाएगा। हमको छींक आता है कि नहीं, कि इनको छींक आता है कि ये मेरे नाक में बहुत मोटा है, उससे पहले कान में करेंगे। आप क्या सीखना है। अगर तुमको छींक नहीं आया तो तुमको पनिशमेंट मिलेगा। मेरे नाक की गली की इसमें फंस के आ तुम भी डालो, तुम भी छींको। तुम काहे देख रहे हो, चलो देखो किसको आता है। छींक आके हमें नहीं आ रहा, चलो तुम छींको। हमें तो अभी नहीं आ रहा, तुम छींको। खांसी आने लग रहा है इनको। खांसना नहीं है, छींकना है पगले। इनको खांसी आ रहा है। खांस का है। ऐसे और उधर बैठो। चश्मा कहाँ, चश्मा दो, वहाँ पे चश्मा देखो मेरा। अरे यहाँ निकाले थे, अभी उठाए थे चश्मा अपना। इधर है तकिया के पास। बस हो गया, कहाँ गया मेरा चश्मा। चलो दो, तकिया उठाओ। नहीं, चीटिंग जानबूझ के सीख रहे हो। अच्छे से सीखो, अच्छे से सीखो। खांसी आ रहा है, अच्छे से सीखो। खांसी और सर बुखार लग रहा है जैसे। कर दो, हम तुम्हारे नाक में नहीं डालेंगे। अपना नाक नहीं, हम तुम्हारा छींक निकालेंगे ना। नहीं तू अपने नाक में डालो। तो गाइस अभी तो हमको छींक नहीं आ रहा है, अभी तो हम हार गए। चलो तुम छींक के दिखाओ। हमको मेरे हाथ में हाथ लगा, यहाँ तक पूरा चला गया था। यहाँ तक नहीं डालना है, बस यहाँ से डालना है। यहाँ तक आ गए तो यहाँ तक। तो ना हमें छींक आया ना तुम्हें छींक आया, दोनों लोग हार गए। तब दोनों लोग को सजा, एक बार दोनों लोग को सजा। दोनों लोग को कर चलो एक बार और एक मुर्गा बनो दोनों लोग। मेरे नाक में पूरा ये दो तुम्हारे कान में नहीं आ रहा छी। तुम मुर्गा बनोगे, हम तो मुर्गा नहीं बन पाएंगे। हम कान पकड़ के बैठेंगे। छिकाया कृष्णा जीत गया गाइस। इसको छींक आ गया, अब ये मुर्गा नहीं मेरे बनेगा। नाक में से निकल गया ये। चलो इसको छींक आ गया, लेकिन हम हार गए हैं। हमको छींक नहीं आ रहा है। हम अंदर तक डाल दिए पूरा। हमको छींक नहीं आया, अब ये मुर्गा नहीं बनेगा, ये जीत गया है। एक बार और यहाँ तक डालो, एक बार और करो तुम्हें। नहीं आ रहा है। अब चलो हम तुम्हारे कान में आ रहा करते है। हैं। क्या बोली? अरे क्या बोली? जीत गया गाइस, मगर हम हार गए। इसको दोनों नाक से छींक आ गया 2 बार में, और हम एक बार भी नहीं छींक पाए। इसलिए ये मुर्गा नहीं बनेगा, हमको सजा मिलेगी। तो हमको सजा दो, हमको सजा दो। तुम जीत गए, हम हार गए। हमको छींक नहीं आ रहा है। इसको तीसरी बार भी छींक आ गया, हमको एक बार भी नहीं आ रहा है। ये जीत गए भाई, हम तो हार गए। हाँ, हम तो हार गए, हमको नहीं आ रहा। तो ये इनका अब तो मुर्गा बनना कैंसिल।
पता चल गया, तुम जीत गए हो, तुम जीत गए हो। हम तो नहीं जीत पा रहे, हम तो नहीं जीत पा रहे। गाइस देखिए कहाँ गया मेरा पंखा? वो है सीखते सीखते कहाँ है? मेरा स्टॉप करो, बाल बिगड़ गए। स्टॉप करो। अच्छा तो गाइस हमें तो छींक नहीं आया और कृष्णा 3 बार छींक लिया। तो चलो हमको क्या सजा दे रहे हो? कान पकड़। ये पकड़ो। कितना देर तक कान पकड़ना है? 15-20 मिनट। नहीं, 15-20 मिनट तक कान पकड़ेंगे? 10। इतना लंबा वीडियो कैसे बनेगा? 10। कुछ नहीं। 5। चलो तो करते हैं फिर। अब गाइस हम नहीं तुम्हारे कान में गुदगुदी करते हैं। हम तुम्हारे हम अपने से करेंगे तो नहीं नहीं नहीं, डर लग रहा है, डर लग रहा है। अभी कहाँ गए? उधर चलो नहीं नहीं, इधर आओ, इधर आओ, इधर आओ, इधर आओ। ऐसे करो। लो एक मिनट। अभी नहीं किए, अभी नहीं किए। रुको। तीन बार हम। मेरा कान फुका रहा है। 3 बार। रुको। कान खुजला रहे, इतना बढ़िया से कान खुजलाया जाता है ना। ऐसे कान में से गंदगी निकाला जाता है। चलो बैठो। उल्टा मत करो, मत चुका देगा तो के ऐसे करो। उल्टा कान साफ होता है। उल्टा मत करना। तो 3 बार तुम्हारा हो गया, 3 बार हमारा हो गया। नहीं। तो गाइस बस। देखिए गाइस आप मैंने ऐसे बार झटका ले रही है डर के। नजर उधर चलो और रुको, हटो, इधर साइड में आओ। तो ठीक है गाइस, आज का अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो रुको, एक मिनट। आज का अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। गाइस मिलेंगे हम आप लोग से अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। और लाइक सब्सक्राइब बिना किए मत जाइएगा। आप लोग लाइक भी नहीं करते हैं, चैनल को सब्सक्राइब भी नहीं करते हैं। तो गाइस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक जरूर करना आप लोग।